और इसका इंजन का साउंड बहुत ही ख़राब था और मैंने इंजन खोला है, देखिए। तो पूरे इंजन को मैंने ओपन कर लिया है। तो गाइस, अगर आप लोग जब भी इंजन खोलें तो क्या क्या पार्ट्स हम लोग को ज़्यादा से ज़्यादा गौर करना पड़ेगा और जिसमें कि हम लोग इंजन बेहतर से बेहतर परफॉर्मेंस दे और जिसमें ज़्यादा दिन जाए, आज आप लोगों को बताऊंगा। तो सो गाइस, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैंने इंजन को पूरा सफाई कर लिया है और जितना भी पार्ट्स है मैंने पेट्रोल से वॉश कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे क्या, वो आपको बताता हूँ। गाइस, यहाँ देखिए, हमने रख दिया है पुराना पार्ट्स ब्लॉक किट